शादी की तकरीब थी और मौसीकी बहुत ऊंची आवाज में लगी हुई थी। जहाजी साइज के स्पीकर दोनों तरफ स्टेज के मौजूद थे और इतनी जोरदार धमक आ रही थी। उस शादी पे मौजूद थे मैं और मेरी बेगम, और हम देख रहे थे कि कुछ खवातीन, स्पेशली एक खातून को बड़े गौर से हमने ऑब्जर्व किया कि वो अपने छोटे बच्चे को, जिसकी उम्र 1 साल से भी कम होगी, उसे लेकर स्पीकर के बहुत पास खड़ी थी। बच्चा मुसलसल रो रहा था, सहमा हुआ था, डरा हुआ था, लेकिन वो समझ रही थी कि ये एक नॉर्मल चीज़ है। बच्चे जब शोर में आते हैं तो वो थोड़ा बहुत डर ही जाते हैं। स्पीकर से धम धम की आवाज़ें आ रही थी। म्यूज़िक इतना ऊंचा था कि हमारा वहाँ पर खड़ा होना बड़ा मुश्किल हो जाता था। लेकिन मैं सोच रहा था कि वो बेजुबान जो इस वक्त सिर्फ अपना एहतजाज रोकर ही रिकॉर्ड कर सकता है, उसके अंदर कितना डर बस चुका होगा। इस बच्चे के दिमाग पर अगर इस तरह के इवेंट्स और होते हैं तो बहुत गहरा असर होने जा रहा है। ये वाक़या ऐसा था कि मैंने सोचा कि मैं इस पर ज़रूर वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि ये धम-धम, ये ऊंची आवाज़ें, ये नॉइज़ पोल्यूशन, ये शादियां, ये तकरीबात हमारे बच्चों को बहुत बुरे हालात में लेकर जाएंगे। इनके असरात इनकी पढ़ाई पर आएंगे, इनके असरात इनकी एजुकेशन पर, इनके सोचने के तरीकों पर और इनके कॉन्फिडेंस पे भी बहुत ज़्यादा आएंगे। मैं आपको लेकर चलता हूँ हार्वर्ड सेंटर ऑफ डेवलपिंग चाइल्ड की तरफ, जो कि ये कहता है कि बच्चे का दिमाग पहले 3 सालों में बहुत तेज़ी से बढ़ता है। पहले 4 सालों से लेकर 5 सालों तक बच्चे के दिमाग की जो जो साइज होता है वो 90% पूरा हो चुका होता है, और पहले कुछ सालों में 1 सेकंड में 1 मिलियन कनेक्शन होते हैं। जो दिमाग के खुलिये हैं वो हर सेकंड में 1 मिलियन यानी 10 लाख कनेक्शन बना रहे होते हैं। तो बच्चे का दिमाग एक स्वेटर की तरह होता है जिसके कनेक्शन बड़ी तेजी से बन रहे होते हैं, ताकि वो अपने दिमाग की डेवलपमेंट सही कर सके। और अगर इस टाइम पर उसे किसी भी किस्म का सदमा पहुंचता है, उसे कोई डर लगता है, उसे कोई फियर होता है, वो घबराता है, वो परेशान होता है, तो उसके दिमाग की ये जो डेवलपमेंट है उस पर बहुत शदीद असरात पड़ते हैं। वो बच्चा जो उस वक्त सहमा हुआ था वो अपने नर्वस सिस्टम में सर्वाइवल मोड में गया हुआ था। हमारे नर्वस सिस्टम के 2 ऑपरेटिंग मोड्स हैं, एक पैरासिम्पैथेटिक और एक सिंपैथेटिक मोड। यानी अगर आसान अल्फाज में मैं कहूँ तो एक ग्रोथ मोड होता है और एक सर्वाइवल मोड होता है। जब बच्चा परेशान होता है, हम डरते हैं, परेशान होते हैं, तो हम अपने सर्वाइवल मोड में चले जाते हैं। इसका मतलब ये है कि हार्ट बीट तेज़ हो जाती है, सांस शैलो हो जाता है, यानी सांस तेज़ी से लेते हैं, ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, आंखों की पुतलियां फैल जाती हैं, आपकी सारी सेंसेस हाई अलर्ट पे चली जाती हैं, आप ज़्यादा सुनते हैं। तो एक तो वो बच्चा पहले ही स्पीकर के पास खड़ा है, दूसरा ये कि वो सर्वाइवल मोड में गया हुआ, तो वो ज़्यादा एक्टिवेट हो चुका है, उसका दिमाग ज़्यादा एक्टिव हो चुका है, उसके मसल्स में टेंशन आ जाती है, वो फाइट करने की कोशिश कर रहा है, वो रोने की कोशिश कर रहा है, लेकिन हम मुसलसल उसे एक्टिवेटेड सिंपैथेटिक मोड में रख रहे हैं। इसका मतलब ये है कि उसकी हार्डवेयर सर्वाइवल मोड में रहने के लिए बनी नहीं थी, उसे ग्रोथ मोड में होना चाहिए था, जो कि रिलैक्सेशन से आता है, जो हंसते हुए आता है, जो कि वालिदैन के साथ खेलते हुए आता है, और इसमें ब्रेन डेवलप करता है। लेकिन जब बच्चे को आप सिंपैथेटिक मोड में लेकर जाते हैं, यानी कि आप उसको सर्वाइवल मोड में लेके जाते हैं, तो उसकी ग्रोथ, ब्रेन की ग्रोथ बहुत ज़्यादा उस पर असर पड़ता है, और उस बच्चे के साथ यही हो रहा था। गोया कि हम थोड़ी देर के लिए एक तकरीब में गए थे। लेकिन मैं आपको बताता चलूँ कि ये जो असरात हैं, ये असरात उसकी नींद को डिस्टर्ब करेंगे, ये असरात उसकी लर्निंग को डिस्टर्ब करेंगे, उसके कॉग्निशन को डिस्टर्ब करेंगे, उसकी ज़हानत को लॉन्ग टर्म में बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करेंगे। और अगर आपको लगे कि ये बातें ऐसी फर्जी हैं, तो मैं आपको लेकर चलता हूँ साइंस की दुनिया में। मैं आपको बताता हूँ कि दुनिया में ऐसे बहुत से एक्सपेरिमेंट किए जा चुके हैं, और अब मैं आपको मैनहट्टन न्यूयॉर्क की एक स्टडी दिखाने जा रहा हूँ जिसे PS98 ट्रेन ट्रैक स्टडी कहा जाता है, जो कि न्यूयॉर्क में की गई। इसे ब्रॉन्ज़ेफ्ट एंड मैककार्थी स्टडी भी कहा जाता है। 1975 में इसे किया गया। उस वक्त न्यूयॉर्क में एक तब्दीली आई, और जो ट्रेन स्टेशन था, अगर आप न्यूयॉर्क का ट्रेन स्टेशन आज देखें जो ज़ेरे ज़मीन है, उसे बाहर शहर में बनाया गया और हाइट पर बनाया गया। तो अब जो वो ट्रेन स्टेशन था, जिसकी तस्वीरें भी मैं कुछ आपको दिखा रहा हूँ, वो
हाइट पर था और कुछ स्कूलों के बिल्कुल पास से गुजरता था। तो अब बच्चे स्कूल में पढ़ रहे हैं और इस तरफ से ट्रेन गुजर रही है। कुछ कमरे बिल्कुल स्टेशन के रेलवे ट्रैक के साथ थे, कुछ दूसरी तरफ थे। तो जो कमरे साथ थे उनमें बहुत ज़्यादा शोर आता था। इन्होंने डॉक्टर साहबा ने जब वहाँ पर जाकर रिसर्च की तो उन्होंने बताया कि जब छोटी क्लास के बच्चों को देखा गया तो जो बच्चे शोर के पास थे वो 3 महीने अपनी पढ़ाई में एक ही सिलेबस पढ़ रहे थे, एक ही टीचर से पढ़ रहे थे, 3 महीने अपनी पढ़ाई में पीछे थे उन बच्चों की बनिस्बत जो कि दूर के कमरों में बैठते थे। और फिर कुछ अरसे बाद दोबारा आके उन्होंने उन्हीं स्कूलों का मुताला किया तो उन्हें पता चला कि क्लास 6 तक ये गैप 1 साल का था। यानी वो बच्चे जो ज़्यादा शोर में रहकर पढ़ते थे, वो 1 साल पीछे थे उन बच्चों से जो कि दूर के कमरों में पढ़ते थे जहाँ पर ज़्यादा शोर नहीं आता। लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि हो सकता है उनके उस्ताद डिफरेंट हों, इस वजह से वो बच्चे पीछे रह गए हों। तो इन्होंने एक प्रोजेक्ट एक स्कूल ने अप्रूव करवाया जो कि $1,00,000 का प्रोजेक्ट था। $100,000 का ये प्रोजेक्ट था और उसमें उस स्कूल को सील कर दिया गया। उसके बाहर प्रूफिंग की गई, नॉइज़ प्रूफिंग की गई और उसमें अब आवाज़ नहीं आ सकती थी। और उसके बाद फिर दोबारा ये डॉक्टर साहबा आईं कॉन्सेप्ट और इन्होंने आके दोबारा वही टेस्ट कंडक्ट किए और इन्होंने देखा कि 1980 और 81 में ये दोबारा आई। 1975 से ये काम शुरू हो चुका था और इन्होंने देखा कि जब ये प्रूफिंग हुई उसके काफ़ी अरसे बाद अब बच्चे एक लेवल पर आ चुके थे। तो स्कूल में सिर्फ एक ही चेंज आई थी और वो थी कि नॉइज़ पोल्यूशन ख़त्म कर दी गई थी। नॉइज़ पोल्यूशन हमारे पढ़ने के, हमारे सीखने के, हमारे लर्निंग के दिमाग के हिस्सों को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करती है। इस पर फिर बहुत सी और स्टडीज़ हुई। 1992 में न्यूयॉर्क में जहाज़ों एयरपोर्ट के पास जो स्कूल हैं उन पर बहुत ज़्यादा रिसर्च हुई। लॉस एंजलिस में ये रिसर्च हुई। लेकिन उससे बड़ी एक रिसर्च यूरोप में हुई जिसे रैंच प्रोजेक्ट कहा जाता है। 2001 से लेकर 2003 तक ये प्रोजेक्ट हुआ। इसमें 2000 बच्चों ने शमूलियत इख्तियार की और ये 89 90 से एक कम स्कूलों में हुआ और 3 मुल्कों में हुआ। इसलिए इसे यूरोप का प्रोजेक्ट कहा जाता है और इसमें भी देखा गया कि जो स्कूल रोड के पास हैं या एयरपोर्ट के पास हैं उनके बच्चों पर क्या इम्पैक्ट आता है। तो पता चला कि जहाँ पर रोड्स हैं वहाँ पर इम्पैक्ट इतना ज़्यादा नहीं आता क्योंकि मुसलसल शोर हो रहा होता है तो बच्चे कुछ थोड़ा सा अडॉप्ट कर लेते हैं। लेकिन जहाँ पर जहाज़ उड़ते हैं वहाँ पर इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा आता है। उसकी वजह यह है रोड्स पर भी जब शोर ज़्यादा होता है तो इम्पैक्ट आता है। 55 डेसिबल से ऊपर जब शोर जाना शुरू हो जाता है तो बच्चे की जो कॉम्प्रिहेंशन और रीडिंग की महारतें हैं वो असरअंदाज होना शुरू हो जाती हैं। और जहाँ पर जहाज़ उड़ते थे वहाँ पर तो बहुत ही ज़्यादा इम्पैक्ट देखा गया। आज हमें पता है कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ये बताती है कि हमारा जो मॉडर्न लाइफस्टाइल है, जो हमारा साउंड के साथ एक्सपोजर है, हम ऊंची-ऊंची हेडफोन लगाकर गाने सुनते हैं, हम कॉन्सर्ट्स में जाते हैं। 1 अरब लोग 1 बिलियन पीपल के डेफ होने का चांस है, उनका बहरे होने का फ्यूचर में चांस है और ये जवान लोगों की बात कर रहा हूँ। ये स्टडी WHO ने कहा है कि यंग पीपल में ये रिस्क बहुत बढ़ता जा रहा है कि वो अपनी अगली एज में जाकर कानों की स्मात में बहुत ज़्यादा कमी देखेंगे। मैं आपको यहाँ पर एक छोटा सा टेबल दिखा रहा हूँ तो आप देख सकते हैं कि 70 dB से ऊपर जब भी साउंड जाता है तो हमारी जो कानों की सुनने की जो समात की सलाहियत है वो आहिस्ता-आहिस्ता उससे डैमेज होना शुरू हो जाती है। लेकिन अगर आप मुझसे पूछें कि उस दिन उस शादी की तकरीब पर कितना म्यूज़िक था तो मेरे ख़्याल में वो 90 से लेकर 100 dB तक उसकी इंटेंसिटी थी। और अगर वो 100 dB या उससे भी ऊपर था तो उस वक़्त बच्चे की हालत क्या होगी आप समझ सकते हैं। हमारे घरों में जो घास काटने की मशीन होती है वो 90 dB पर ऑपरेट कर रही होती है तो उसका साउंड भी बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होता है। और इसकी वजह ये है कि बहुत सी वजूहात है लेकिन चंद रिसर्च को मैं यहाँ पर टच करना चाहूँगा और वो है आपका हिप्पोकैम्पस। हिप्पोकैम्पस दरियाई घोड़ों की तरह की शक्ल के साथ के 2 यूनिट हमारे दिमाग में हो मौजूद होते हैं जो कि पढ़ने की मेमोरी से रेलेवेंस रखते हैं। तो जब मेमोरीज बनती है तो हिप्पोकैम्पस का बहुत बड़ा हाथ होता है। जब आप चीज़ों को लर्न करते हैं तो हिप्पोकैम्पस, इसलिए इन्हें लर्निंग सेंटर कहा जाता है। और आज की साइंस हमें ये बताती है कि जब बच्चा ज़्यादा देर छोटी उम्र में स्ट्रेस में रहता है और स्ट्रेस की एक वजह नॉइज़ पोल्यूशन भी हो सकती है और भी स्ट्रेस हो सकते हैं तो हिप्पोकैम्पस सिकुड़ जाता है। और जब ये सिकुड़ता है स्ट्रेस की वजह से
तो उस वक्त इसकी कैपेबिलिटी पूरे तरीके से काम नहीं कर पा रही। तो पहली बात तो ये है कि हमें ये सोचना चाहिए कि हमारे ऐसे फंक्शन जहाँ पर बहुत ज़्यादा ऊंची आवाज़ रखी जाती है वहाँ पर बच्चों को ले जाना सही नहीं है, और बल्कि खुद भी जाना लॉन्ग कुछ अरसे के लिए तो आपको डोपामिन के शॉट्स मिलते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए ये बहुत ख़तरनाक है। और दूसरी बात ये है कि अगर आपने किसी बच्चे को ऐसी जगह पर लेके जाना है तो उसे ईयर मफ्स पहनाएं, उसके कानों की समात की प्रोटेक्शन करें, उसे कुछ ऐसी चीज़ें कानों में डालने वाले ईयर प्लग्स ना यूज़ करें क्योंकि उससे इन्फेक्शन हो सकती है, लेकिन बच्चों को आप ईयर मफ्स पहना सकते हैं। और अगर आप किसी ऐसी जगह खड़े हैं जहाँ पर स्पीकर्स लगे हैं, धम-धम लगे हैं, की आवाज़ आ रही है, तो वहाँ से दूर हो जाएं। अपने बच्चों की सेहत और उनकी ज़हानत और उनकी दिमाग की डेवलपमेंट की हिफाजत करें। मैंने ये वीडियो इसलिए बनाई कि ये वीडियो घर-घर में जाए, ये वीडियो आम माँओं को मिले और उनको पता चले कि हमने शोर की आवाज़ के पास अपने बच्चों को लेकर नहीं जाना। हमने अपने बच्चों को सुकून देना है, हमने उनको प्यार देना है और एक ऐसा माहौल देना है जिसमें वो इत्मीनान से, सेफ्टी के साथ रह सकें। तख्ती ऑनलाइन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस इल्म को दूसरों तक पहुँचाते रहिए।